इस खबर के प्रायोजक हैं सिद्धभूमि इंटरनेशनल स्कूल सीधी। सिद्धभूमि इंटरनेशनल स्कूल सीधी एफिलिएटेड टू CBSE दिल्ली। बोर्डिंग एवं डे बोर्डिंग के कॉन्सेप्ट पर आधारित सिद्धभूमि इंटरनेशनल स्कूल पूरी तरीके से इंग्लिश मीडियम कैंपस है, जहां सभी बच्चे पूर्णतः अंग्रेजी में बात करते हैं। इसके साथ ही डिजिटल क्लासेस, लैंग्वेज लैब, मैथ लैब इत्यादि सुविधाएं उपलब्ध हैं। विजिट अवर वेबसाइट www.siscd.com। कॉन्टैक्ट 7354993445। नमस्कार, ST न्यूज़ लाइव में मैं हूं मानसी। किल कोरोना अभियान में अब तक 12,64,881 लोगों का सर्वे, 1,328 सर्दी खांसी के मरीज़ मिले। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी ने बताया कि जिले में विगत 1 जुलाई से 15 जुलाई तक किल कोरोना अभियान चलाया गया था। अभियान के उद्देश्य की पूर्ति के लिए जिले की संपूर्ण जनसंख्या का घर घर जाकर प्रत्येक सदस्य का स्कैनिंग कर कोरोना संदिग्ध लक्षण, सर्दी, जुकाम, खांसी, सांस लेने में तकलीफ, बुखार, शरीर में दर्द एवं मलेरिया, डेंगू के रोगियों को चिन्हित किया गया तथा उपचार एवं सैंपल का कार्य किया गया। उक्त अभियान में 1 से 15 जुलाई तक कुल 2,37,895 घरों का सर्वे किया गया। सर्वे में कुल 12,64,881 सदस्य पाए गए, जिसमें 1,328 व्यक्ति सर्दी खांसी से पीड़ित पाए गए। सभी को विकास खंडवार 11 फीवर क्लिनिक में रेफर कर होम क्वारंटाइन किया गया तथा 2,619 लोगों को बुखार होना पाया गया। सभी बुखार के मरीजों का रैपिड डायग्नोसिस किट के द्वारा जांच की गई। 19 व्यक्ति मलेरिया से पीड़ित मिले, उन्हें यथास्थल पर ही दवा प्रदान की गई। शासन के निर्देशानुसार जिले की 100% जनसंख्या का सर्वे पूर्ण करने के लिए 17 जुलाई तक समय बढ़ाया गया है। इस खबर के प्रायोजक थे साई टेबल्स, वन विभाग के सामने सीधी।